खाना खाते वक्त अगर अचानक छींक आ जाए तो खाना नाक से भी बाहर निकल सकता है, क्योंकि नाक और मुंह के रास्ते गले के पीछे जाकर जुड़े होते हैं। जब हम खाना निगलते हैं तो शरीर कुछ पल के लिए नाक की तरफ जाने वाला रास्ता बंद कर देता है, लेकिन अगर उसी वक्त छींक आ जाए तो अचानक बना तेज प्रेशर खाने के कुछ हिस्से को नाक की तरफ धकेल सकता है और फिर जो खाना मुंह से जाना था वो नाक से बाहर आ सकता है। तो अगली बार खाते खाते छींक आए, मुंह ही नहीं नाक भी संभाल कर रखना। ऐसे ही मजेदार और हैरान करने वाले बॉडी फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब कर लो।